हाय गाइस, हम लोग आ गए चितर धारा। नज़ारा देखो, पानी या पानी का सीन देखो थोड़ा यार। देखो एक सूर्या यहाँ पे मंदिर है। यहाँ पे आके पिकनिक प्लेस जैसा है, खाना वाना बना सकते हो। सुविधा अच्छा है बारिश का मौसम में भी। उधर जाना, उस साइड जाना। इधर से जाते हैं ना भैया, इधर से ऊपर से जाएंगे।